नमस्ते दोस्तों, आज है मेरा 16वां दिन दुनिया की सबसे मुश्किल ट्रेनिंग ब्लैक होल के चैप्टर 3। काफी देर इस जगह पर अभ्यास करने की वजह से इन रेतीले पहाड़ों और जानवरों की आदत सी होने लगी है। और मैंने आज के दिन की शुरुआत की अपने डंडे को ठीक करने और उसके तुरंत बाद शुरू होता है अपनी कलाओं में महारत करने का सिलसिला। आज मैंने सबसे पहले इस कुल्हाड़ी से महारत हासिल की। मेरा शरीर इतने दिनों में टूट कर बिखर चुका और अब यही टूटा हुआ शरीर दिन ब दिन मेरी ताकत बनते जा रहा है। और मेरे हाथ में जो भी आए, चाहे फिर ये हथौड़ा क्यों ना, सब में होगी महारत हासिल। दिन जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा था वैसे बढ़ता जा रहा था मेरी कलाओं का अभ्यास। मुझे पता है इंसानों के लिए उनके सपने बहुत जरूरी है और वो होने भी चाहिए, और ये जीने की सबसे बड़ी वजहों में से एक है। बस इतना याद रखें, अपने सपने वाली जिंदगी और अपनी असल जिंदगी में ज्यादा फर्क ना हो। अगर ज्यादा फर्क है तो फिर अपने सपने बदल दो या फिर जिंदगी।